नमस्ते फ्रेंड, स्वागत है मेरे चैनल में आप सभी का। फ्रेंड, आज हम छत पर आकर देख रहे थे मेरा पर्पल हार्ट का एक टहनी टूटा हुआ था, तो हम सोचे चलो कोई नहीं, इससे हम नया प्लांट फिर से रेडी कर लेंगे। ऐसे भी हमें प्लांट कटिंग करने में बहुत ही दुख होता है, इसीलिए हम बहुत सारे प्लांट है जो कटिंग ही नहीं करते हैं। कटाई छटाई नहीं करने से तो पौधों की ग्रोथ होती नहीं, फिर भी हमें बहुत ख़राब लगता है कि नहीं कटिंग करेंगे, बेचारा उसका टहनी बर्बाद हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो चलो इसको हम लगा लिए, क्योंकि पर्पल हार्ट का कटिंग बेकार नहीं जाता है, उसकी कटिंग एकदम से मतलब कोई भी सीज़न में ग्रोथ हो जाती है, इसीलिए हमने उसको लगा लिया।